नमस्कार दोस्तों, हमारा चैनल सोल्जर योगी 1981 में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा सेशन है नींद सही तरीके से नहीं आना और खर्राटे आना। अक्सर हम लोग क्या है, फौजी आदमी एक ड्यूटी करके आते हैं, नाइट ड्यूटी होती है, तो यदि बगल वाला आदमी खर्राटे करता है तो वो परेशान हो जाता है। और हमारे एक साथी फौजी का कॉल आया कि योगी साहब, हमें ये साथ वाले की योग की बहुत बड़ी, इसकी खर्राटे की बहुत बड़ी समस्या है और इससे कैसे निजात पाया जा सकता है। तो आज हम बताएंगे खर्राटे। खर्राटे क्या होता है, हमारा ये जो एरिया है यहाँ पे जो नासागर होता है और मस्तिष्क की ओर जो ये अपना नासागर जो छिद्र होता है, दूसरा वहाँ से घूमते हुए गले के अंदर ये जो श्वास नली जाती है, तो ये क्या है, अब जैसे हम बैठे हैं तो उसमें आपको कभी खर्राटे नहीं आएंगे, क्योंकि ये अपना जो संकुचित नहीं हो रहा है मसल्स यहाँ से। और जब आदमी ऐसे प्लेन में इस तरीके से सोता है तो आप देख पा रहे हैं, अभी देखो ये प्रेशर आ गया इधर और ये मसल्स ऑटोमेटिक चिपकने की कोशिश में रहेगी। तो जब आदमी सोता है तब उसको ज़्यादा खर्राटे आते हैं। और खर्राटे आते हैं, नाक से सही से सांस नहीं आता है तो मुंह से सांस लेता है और बार बार में उसकी नींद उछटती है, वो खड़ा हो जाता है। तो इससे कैसे निजात पाना है, सबसे पहले आप देख पा रहे हैं कि नाक के लिए एक ही पॉइंट होता है। कभी भी आप नाक को ऐसे टच करेंगे नीचे वाले भाग में तो ऑटोमेटिक आपको पानी आने लगता है। तो आपको सबसे पहले जो ये कट बना हुआ नाक के जस्ट नीचे देखो, होठ के ऊपर एक कट का निशान बना होता है, ऐसे स्लोप जैसा बना हुआ है, तो आपको उसको दबाना है ऐसे। जैसे हम इसको दबा रहे हैं तो 10 से 50% तो हमें अभी तुरंत ही रिलीफ होता है। कभी भी किसी को जुकाम वगैरह होता है या उस टाइप से लगता है तो आप इसको फील करके देखना। यहाँ से जैसे ऐसे दबाएंगे और उसके बाद में यदि सांस लेते हैं तो नॉर्मल सांस में चेंजिंग आ जाता है। ये वाली एक्सरसाइज आपको 10 से 15 बार लगातार करनी है। सुबह भी कर सकते हैं, उसके यदि सुबह आप किसी कारण से नहीं कर पा रहे हैं तो इवनिंग में भी कर सकते हैं। वैसे योग क्रियाएं ज़्यादातर सुबह ही मॉर्निंग टाइम में आपको करना चाहिए, अर्ली प्रभात। अभी आता है हमारा दूसरा ना, इसको कैसे और सेकंड क्रिया जो इससे छुटकारा कैसे पाया जाए, नासागर छिद्र को कैसे क्लीन किया जाए। तो नॉर्मली अपना लंबा सांस लेना है और लंबा सांस ही आपको छोड़ना है। अभी इसी में हमारी तीसरी क्रिया है उज्जयी, यानी कि आपको गले में क्या होता है कि आपका जो नासागर से जो बलगम बन रहा होता है वो गले की तरफ आता है, तभी उसकी आवाज़ आती है इस तरीके से। तो क्योंकि वो गले में चिपकता है, चिपकने की कोशिश करता है, तो उसको भी वहाँ से भी कैसे रिलीज करना है आपको। तो गला भी आपका जो मजबूत होता है तो उससे आपको कम संकुचित होने की स्थिति होती है। तो इसमें क्या होता है, उज्जयी जिसको बोला जाता है, सांस को भरना है और गले को संकुचित करते हुए नीचे की तरफ सांस को गिटकना है। ये इसका आपको 5 से 10 टाइम आपको करना है, 10-10 सेकंड का गैप देना है और उसमें आपको करते जाना है। अभी उसमें अच्छे प्रैक्टिशनर बन जाते हैं तो और अच्छी आवाज़ आने लगती है। ऐसे लंबा लंबा उसको खींचना है और अच्छे प्रैक्टिशनर बनते जाएंगे तो उसमें बहुत संकुचित होता है और साउंड कम होता है। अभी इसी के अंदर आपको भ्रामरी की भी आवाज़ करना है, क्योंकि आपने गले से संकुचित किया है तो हल्का सा उसके अंदर खराश जैसा होता है, उसको नॉर्मलाइज करने के लिए आपको क्या करना है,
इस तरीके से आपको 3 से 4 बार रिपीट करना है। अब जिसमें देखो इतनी देर के बाद में नॉर्मली हल्का सा बलगम भी होता है, तो वो भी आदमी को शिफ्ट होने यहाँ पे गले से शिफ्ट होता है, तो उसको नॉर्मली फील करता है। अभी आता है सिंहासन। आपको यहाँ से वज्रासन की स्थिति में बैठना है, दोनों पैरों को खोल के रखना है, पीछे से आपके ये जो पंजे हैं ये मिले हुए रहेंगे और एड़ियाँ बाहर की तरफ रहेगी। आपको इस तरीके से बैठना है और सामने का जो एरिया है उसको इस तरीके से, बैक का हमने आपको बता ही दिया है, तो सामने का क्या करना है। अब दोनों हाथों की स्थिति, जो आपकी चारों उंगलियां हैं और अंगूठा है, इसको क्या करना है अंदर की तरफ, और गर्दन को ऊपर की तरफ थोड़ा सा कमर को दबाना है और जी सांस भरते हुए उसके बाद में गर्दन को सामने रखना है और हल्का सा कमर को दबा के रखना है पीछे से, और जीभ को बाहर निकालते हुए आवाज़ करना है। फर्स्ट टाइम में ही आपको ज़्यादा साउंड नहीं करना है, जो प्रैक्टिशनर होता है धीरे धीरे इसको बढ़ाना है। इसी तरीके से उसके बाद 2 से 3 दिन के बाद में आप लगातार इसको करते रहेंगे तो थोड़ा सा और साउंड करना है। इस तरीके से आप खुद फील कर पा रहे हैं इस चीज़ को, तो धीरे धीरे इसको बढ़ाना है। अभी हमारी तीसरी क्रिया आती है जीभ की। जीभ के अंदर आपको क्या करना है, तालवा जो आपका जिबा है उसको तालवे के ऊपर टच करना है। इस तरीके से देखो यहाँ पे जीभ को आप देख पा रहे हैं। इस तरीके से जीभ को मोड़ते हुए ऊपर की तरफ लगाना है। जितना हो सके आपकी जीभ ऊपर टच होनी चाहिए और फोल्ड होनी। अभी हमारी सेकंड क्रिया, इसी को आपको 5 से 6 बार लगातार जीभ को करना है। साथ में आपको जो बायां गाल है उसकी तरफ जीभ को फोल्ड करना है और गाल को फुलाना है। देखो उसके बाद में दाहिनी तरफ। इस तरीके से इसका क्या है, जैसे आदमी सोता है तो इस तरीके से साउंड करता है। तो ये भी एक खर्राटे का पार्ट होता है, तो उसके लिए वाइब्रेशंस को कम करता है। दूसरा, आपको बचपन में आपने देखा होगा इस तरीके से लगातार आपको 30 सेकंड के लिए करना है, होल्ड करना है, सांस को नॉर्मल लेना है। और कपालभाति, विलोम अनुविलोम आप कर ही सकते हैं।
जितनी भी क्रियाएं किए हैं उसके बाद में आपने विलोम अनुविलोम किया, कपालभाति किया और नॉर्मल हो गए। थोड़ी देर के लिए नॉर्मल स्थिति में बैठ जाएंगे। दोस्तों इस प्रकार से आपको ये 5 से 6 क्रियाएं करनी हैं। आराम से 1 वीक के अंदर आपको चेंजेस मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा। आपका फौजी भाई हमेशा आपके लिए तत्पर रहेगा। किसी को भी इस तरीके से कोई भी समस्या आती है तो आपको हमें अपने इस चैनल के माध्यम से आप बता सकते हैं, और मोबाइल नंबर पे भी आप कॉल करके हमें बता सकते हैं। वही वीडियो आपको हम बना करके इसके ऊपर अपलोड करेंगे।